बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। होंडा EXI 26 पिन ग्रिप की पिछली दफ़ा डायग्राम बताई है। इस दफ़ा इंशाल्लाह आपको 22 पिन ग्रिप की डायग्राम बताएंगे। 22 पिन ग्रिप 1 2 3 9 10 11 12 13 14 20 21 और 22। इसके एक नंबर पे लिखा होता है जी VCC। ये माइप नंबर 3 तार है। VCC माइप सेंसर नंबर 3 था। माइप सेंसर का जो ग्रिप है उसमें 3 नंबर पे। दो नंबर पे लिखा होता है SG1। ये माइप सेंसर नंबर 2 तार है। SG1 माइप सेंसर नंबर 2 तार। तीन नंबर पे लिखा होता है ECT वाटर टेम्परेचर नंबर 1। ECT वाटर टेम्परेचर नंबर 1। वाटर टेम्परेचर सेंसर का जो ग्रिप है उसके एक नंबर पे लिखा होता है। चार नंबर पे IAT एयर क्लीनर सेंसर नंबर 1। IAT एयर क्लीनर सेंसर नंबर 1। पाँच नंबर पे लिखा होता है मैप MAP मैप सेंसर नंबर 1 तार। मैप सेंसर नंबर 1। 6 नंबर पे लिखा होता है जी TPS थ्रॉटल पोजीशन सेंसर नंबर 2 तार। TPS थ्रॉटल सेंसर नंबर 2। 6 नंबर TPS थ्रॉटल पोजीशन सेंसर नंबर 2 तार। उसका जो ग्रिप होता है उसके 2 नंबर पे लगी होती है। 8 नंबर पे लिखा होता है TDC। ये डिस्ट्रीब्यूटर नंबर 5 है। TDC डिस्ट्रीब्यूटर का जो ग्रिप है डिस्ट्रीब्यूटर नंबर 5 था। डिस्ट्रीब्यूटर का जो ग्रिप है उसके ये 5 नंबर पे लगी होती है। दस नंबर पे लिखा होता है VSS। ये स्पीडोमीटर का जो ग्रिप है स्पीडोमीटर सेंसर उसके ग्रिप में एक नंबर पे लगा होता है। यहाँ पे स्पीडोमीटर का सिग्नल आता है VSS। स्पीडोमीटर ग्रिप नंबर 1। स्पीडोमीटर का जो ग्रिप है उसके एक नंबर से ये सिग्नल आ रहा होता है जो मीटर के अंदर स्पीड शो करा रहा होता है। 11 नंबर पे लिखा होता है VBU। ये डायरेक्ट करंट है बैटरी का। VBU बैटरी बैटरी प्लस B। 12 नंबर पे लिखा होता है VCC थ्रॉटल सेंसर नंबर 1 और IMA सेंसर। इसमें जो फ्यूल एडजस्टर जैसे बोला जाता है IMA सेंसर नंबर 3 तार। VCC 2
थ्रॉटल नंबर 1, IMA सेंसर नंबर 3 तार। तेरह नंबर SG2, थ्रॉटल नंबर 3 तार, थ्रॉटल का जो ग्रिप है उसमें 3 नंबर पे, वाटर टेम्परेचर सेंसर के ग्रिप में 2 नंबर, एयर क्लीनर सेंसर नंबर 2, IMA सेंसर नंबर 1 तार। SG2 थ्रॉटल नंबर 3, वाटर सेंसर नंबर 2, एयर क्लीनर नंबर 2, एयर क्लीनर का जो सेंसर है, और IMA जो सेंसर है, IMA सेंसर नंबर 1 तार, IMA 1 तार। IMA का जो सेंसर है उसमें ये 1 नंबर पे लगी होती है, SG2। 14 नंबर पे लिखा होता है O2S, ये ऑक्सीजन सेंसर की तार है। O2S ऑक्सीजन सेंसर का तार। पाकिस्तानी और जापानी मिक्स बता रहा हूँ ताकि जापानी और पाकिस्तानी अलग अलग ना बतानी पड़े। दोनों की डायग्राम तकरीबन सेम टू सेम होती है, बस कुछ चंद तारों में फ़र्क होता है। जैसा कि पाकिस्तान संबड़ में IMA सेंसर आता है और जापान संबड़ जो है उसमें ऑक्सीजन सेंसर आता है। 16 नंबर पे ALTF जनरेटर ग्रिप नंबर 3। जनरेटर ग्रिप नंबर 3 तार। 17 नंबर पे ELIMA इस तरह करके लिखा होता है और ये IMA सेंसर नंबर 2 तार है। ELIMA सेंसर नंबर 2 तार। IMA सेंसर में ये 2 नंबर पे लगी होती है। आगे वायर है जी 19 नंबर पे लिखा होता है IGR डिस्ट्रीब्यूटर नंबर 2 तार। IGR डिस्ट्रीब्यूटर ग्रिप नंबर 2 तार। बीस नंबर पे लिखा होता है SCS, ये मैनुअल डायग्नोज का तार है। डायग्नोज का तार, जब इसको आप ऑन करते हैं, माइनस देते हैं तो चेक सिग्नल लाइट ब्लिंक शुरू कर देती है। एक नंबर पे VCC मैप सेंसर नंबर 3 तार है। 2 नंबर पे SG1 मैप सेंसर नंबर 2 तार है। 3 नंबर ECT वाटर टेम्परेचर सेंसर नंबर 1। 4 नंबर पे IAT एयर क्लीनर सेंसर का तार है जी, एयर क्लीनर सेंसर में लगी होती है। 5 नंबर MAP मैप सेंसर नंबर 1। 6 नंबर TPS थ्रॉटल सेंसर नंबर 2 तार है। 8 नंबर पे लिखा होता है TDC डिस्ट्रीब्यूटर नंबर 5 तार। 10 नंबर VSS स्पीडोमीटर ग्रिप नंबर 1 स्पीडोमीटर का जो सिग्नल आता है। 11 नंबर पे VBU ये बैटरी है जी, मेन करंट प्लस। 12 नंबर VCC2
ये थ्रॉटल नंबर 1, IMA सेंसर नंबर 3 है जी। SG2 13 नंबर पे, थ्रॉटल सेंसर नंबर 3, वाटर नंबर 2, एयर क्लीनर सेंसर नंबर 2, IMA सेंसर में 1 नंबर पे लगा होता है, ये माइनस है। और 14 नंबर पे लिखा होता है OX O2S ऑक्सीजन सेंसर का तार है। 16 नंबर पे ALTF जनरेटर ग्रिप नंबर 3। 17 नंबर पे EL-IMA, ये IMA सेंसर नंबर 2 पे लगा होता है। 19 नंबर पे IGR, ये डिस्ट्रीब्यूटर ग्रिप नंबर 2 है। 21 नंबर पे SCS, ये मैनुअल डायग्नोस का वायर है जी। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ आया होगा। बहुत शुक्रिया।